क्या दोस्तों आपने ऐसा पावरफुल आदमी देखा है जो बंदरों को भी पीछे छोड़ देता है? ये वीडियो जरा देखिए कैसे एक झाड़ से दूसरे झाड़ पर जाता है ये आदमी। बड़ा हिम्मत वाला। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। रुको दोस्तों, अगर आपने वीडियो को पूरा देखा है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके जाना। मुझे पता है बजरंगबली के भक्त होगा ना, वो सब्सक्राइब जरूर करेगा।